about angel investing. Just before we start this 30 minute journey, I want to take you guys back to 2022. In 2022, angel investors have lost close to $5.7 billion, which is roughly equal to 47,000 crore rupees. Last year, they have lost close to $3 billion, which is equivalent to 24,000 crores. So I want you to guys answer me on one question, that in spite of these people having access to the capital, access to all the information about the startups, why does these investors have failed miserably, and why these investors have lost so much money? Any guesses? Any answers? Most of the angel investors invest on emotion. Right. If I too start the rest, they really care later. Very nice. I don't even care about your business model, so there is no scientific way of angel investing. At least I haven't done it. Right. Also, I think that angel investment requires a very longer time frame as compared to, it will not give a huge result in 1 or 2 years. Right. It requires at least 5 to 10 years before something blows out of proportion and give you 10x returns or 100x. Very good. Anyone else? Please. It is also because of the FOMO that we also invested in that startup. Very good. Fear of missing out. No emotional connects. Like overall no understanding. People go by their emotions. There is an art of investing on angel investment. A friend of mine sitting in this session, 4 months back, he asked me, angel investment ke upar koi material de dijiye. And at that point of time, I realized there is actually not any course available in this market which has got everything documented in a single go. I was not able to give him proper things. I kuch YouTube ke links de diye, kuch aise ek do videos de diye. And I actually realized ki for a first time investor, if someone wants to invest as an angel investor, he actually does not have the right resources. And that is why we have crafted this masterclass on angel investment. How to do it, why to do it, how to do it, and what to be considered to do it. So let's start with something very simple. So there are guys 14 modules, 15 modules. I will not be able to cover this up in this 30 minute session because after this there is a pitch session which needs to be started. But at least I'll try to cover the basics जिससे आपको एक angel investment की journey में होता क्या क्या है उसके बारे में मैं at least brief कर सकूं. We will talk about what are angel investors, angel investment करनी क्यों चाहिए और करनी चाहिए भी नहीं या नहीं करनी चाहिए. Then we will also talk about यह आई भी कहाँ से. आज से 10 साल पहले तो nobody even ever heard of even angel investment. ये शुरू कहाँ से हुई. And then we will also talk about financial few terminologies, basic terminologies जो angel investment में हम Shark Tank पर देखते हैं, सुनते हैं, नीचे वो लिखते हैं abbreviations में, वो होती क्या है. We'll also talk about portfolio allocations, that's very important. Startups में investment करना चाहते हैं, we want to be into this band, into the startup investing world. But we actually do not know कि कितने, how many startups we should invest in our portfolio and what is the asset allocation. मेरे पास 100 रुपए इन्वेस्ट करने के लिए हैं, हाउ मच मनी एक्चुअली आई शुड पुट दैट फॉर स्टार्टअप इन्वेस्टमेंट्स, और उन स्टार्टअप में अगर मैं जो पैसे डाल रहा हूँ फर्दर मुझे कैसे बाइफ्रिकेशन करनी चाहिए ईच स्टार्टअप के लिए, व्हाट इज द अमाउंट ऑफ रिटर्न विच आई शुड एक्सपेक्ट, दोज थिंग्स वी विल टॉक अबाउट. वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट द इन्वेस्टर राइट्स. एज एन इन्वेस्टर व्हाट आर योर राइट्स व्हाइल यू डू दिस एंजल इन्वेस्टमेंट. वी विल टॉक अबाउट हाउ टू सोर्स डील्स, ये मिलते कहाँ है एंजल, मतलब आपको अगर इन्वेस्टमेंट करनी है वट इज द बेस्ट सोर्सेज वेयर यू शुड बी एबल टू फाइंड गुड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज. विल टॉक अबाउट हाउ टू इवेल्युएट दीज डील्स, कैसे इनकी ड्यू डिलीजेंस प्रोसेस होनी चाहिए. एंड देन विल ऑल्सो टॉक अबाउट द टैक्सेशन पार्ट विच इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. इफ टाइम परमिट्स आई विल टॉक अबाउट माई पर्सनल एक्सपीरियंसिस ऑन एंजल इन्वेस्टमेंट. तो विल स्टार्ट विद द फर्स्ट थिंग कि व्हाट आर एंजल इन्वेस्टर्स, अगेन वेरी बेसिक. एनीवन वांट्स टू टेक अ शॉट, हु आर एंजल इन्वेस्टर्स? नो नो, इट इज इन माइंड यूजिंग दैट अमाउंट ऑफ मनी, हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड.
Okay. So angel investors are the one who are early into a startup. Who generally are the first investors after family and friends, whoever invest in a business will be considered as angel investors. I know that angel investors lose a lot of money because of this perception. Hai. But actually that can be negated. कि कैसे हम उस चीज से बच सकते हैं. So I'll move across bit fast. Now, why you should do angel investing? हमें पहली चीज we should always talk about कि हमें angel investment करनी चाहिए भी या नहीं. और ये किसके लिए meant है और किसके लिए it is not meant to, they are not meant to do angel investment. So I'll start with the why. Why you should do angel investing? Again, to start with this, I'll take you guys to a journey. आज से लेट्स गो बैक 35 और 40 ईयर्स बैक. आई एम टॉकिंग अबाउट द ईरा ऑफ 1980s जब ये सारी कंपनीज एंड ऑल द कंपनीज विच आई हैव मेंशनड हियर सारी कंपनीज के बारे में आपने सुना हुआ होगा. इफ टुडे आई आस्क यू कि आप 1,00,000 रुपए लगा दीजिए 1,00,000 रुपीज इन्वेस्टेड इन एनी ऑफ दीज कंपनीज व्हाट इज द गोइंग टू बी द नेट वर्थ विच यू गाइज विल मेक. 1,00,000 रुपए इन्वेस्टमेंट अगर हम करते हैं नॉर्मल अगर एक फिक्स डिपॉजिट करवाते हैं और जिसका 8% रिटर्न हो तो 9 साल में हमारा पैसा डबल होता है. इन जनरल हम ये मानते हैं कि 10 साल में हमारा पैसा डबल होता है कि विद द इन्फ्लेशन थिंग एंड ऑल. बट अगर 8% रिटर्न है तो 9 ईयर्स में हमारा पैसा डबल होता है. तो इवन इफ इट इज अ 30-ईयर जर्नी मैं 3-4 बार उसको डबल डबल कर दूं 1,00,000 का 2,00,000 2,00,000 का 4,00,000 4,00,000 का 8,00,000 8,00,000 का 16,00,000. बट ऑल द फिगर्स हियर मेंशनड अगर किसी ने 1,00,000 रुपीज हेवल्स इंडिया में लगाया हो आज वो 28 करोड़ है. रिलायंस इंडस्ट्री में लगाया हो 17 करोड़ है. इन्फोसिस में लगाया हो 20 करोड़ है. पेज इंडस्ट्रीज व्हाट इज पेज एनी वन जॉकी जॉकी का ब्रांड 71 करोड़. विप्रो वूपिंग 7,000 करोड़. मतलब 7,000 करोड़ कैन वी इवन इमेजिन 1,00,000 रुपए की सिर्फ इन्वेस्टमेंट 7,000 करोड़ रुपए आपको बनाकर दे सकती है. ये पावर ऑफ एंजल इन्वेस्टिंग नहीं थी ये पावर ऑफ आईपीओज है. व्हाई आई एम शोइंग यू दिस. पहले जब मार्केट में स्टॉक मार्केट में कंपनीज आती थी दे यूज्ड टू बी वेरी स्मॉल. 40 साल पहले किसी ने विप्रो का नाम नहीं सुना था. नाइदर रिलायंस इंडस्ट्री नॉर इंफोसिस नॉर हेवल्स इंडिया नोबडी न्यू अबाउट दीज कंपनीज. द बेसिक आइडिया वॉज कि अगर आप एक अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं और अगर आप उसके साथ उस जर्नी के साथ रहते हैं फॉर नेक्स्ट 10 ईयर्स 20 ईयर्स 30 ईयर्स यू योर मनी इज गोइंग टू गेट कंपाउंडेड क्योंकि वो कंपनी बहुत तेजी से ग्रो कर पाई है. इफ आई टॉक अबाउट इंफोसिस द कंपनी आफ्टर आईपीओ फॉर नेक्स्ट 8 ईयर्स ग्रू मोर देन 100% ईयर ऑन ईयर. हर साल वो 100% से ज्यादा ग्रो करते थे. और स्टॉक मार्केट में सिर्फ एक ही फंडामेंटल है जिस पेस से आपकी कंपनी की अर्निंग्स ग्रो करेंगी उसी पैसे आपका पैसा ग्रो करेगा. ये हो सकता है कि यूफोरिया में कंपनी एक्चुअली में 100% ग्रो करी थी रादर देन प्राइस 100% की बजाय वो 500% बढ़ गया और डिप्रेशन के टाइम पे वो ग्रो होने की बजाय इनफैक्ट कम हो गया. दिस इज द मार्केट अपॉर्चुनिटी विच गेट्स क्रिएटेड. बट फंडामेंटली अगर 100% कंपनी की अर्निंग्स बढ़ी है तो प्रिंसिपली 100% ही शेयर का प्राइस बढ़ जाना चाहिए. और ये पावर ऑफ आईपीओ है. आज भी लोगों को अच्छे आईपीओ नहीं मिलते. बट 1994 में क्या हुआ इस जर्नी के बीच में हर्षद मेहता केम इन. लॉट ऑफ पीपल वुड हैव सीन द जो एक अच्छी सी उनकी एक डॉक्यूमेंट मतलब टीवी सीरीज बनी थी 1994 वाली. केतन पारेख केम इन. बोगस कंपनीज वर क्रिएटेड. पैसे लिए गए जिस जो एक्चुअली में बिजनेसेस नहीं कर रहे थे. एंड सेबी वॉज फॉर्म्ड इन 1995 में सेबी बना दी गई कि भाई छोटी कंपनीज को अब लिस्टिंग नहीं करवा सकते हो आप. यू हैव टू हैव सर्टेन साइज टू गेट योर सेल्फ लिस्टेड. तो नए बिजनेसेस तो आने हैं नए बिजनेसेस तो उसके बाद भी बने हैं. अब उनको पैसे कहां से मिलेंगे. दैट इज वेयर दिस होल थिंग ऑफ एंजल इन्वेस्टमेंट वीसीज प्राइवेट इक्विटी फंड्स केम इन टू इंडिया. हम 25 साल पीछे थे फ्रॉम द यूएस. यूएस में वीसीज की कॉन्सेप्ट एंजल इन्वेस्टमेंट की कॉन्सेप्ट 1971 से स्टार्ट हुई थी. इंडिया में 1995 के बाद कैचअप करने लगी. 2000 तक आते आते तो शुरुआत भी हो गई थी
मतलब देर यूज मतलब कुछ कुछ नेटवर्क्स भी बनने लग गए थे इसके लिए, ऑल्दो बहुत अर्ली स्टेज है, इवन 25 साल के बाद उस जर्नी में आज भी 3 या 3.5% लोगों को ही मतलब एंजल इन्वेस्टमेंट के बीच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो लोग। एंड कंपैरिजन में यूएस में इट इज क्लोज टू 24%, 25%, 1/4 पीपल इन्वेस्ट इन इनटू अनलिस्टेड, 1/4 पीपल इन्वेस्ट इनटू स्टार्टअप्स। इंडिया में वो परसेंटेज अभी भी बहुत कम है इवन आफ्टर 25 साल के बाद। बट क्या मैं इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाया कि स्टार्टअप्स जो आज आ रहे हैं वो आने बंद कर दिए गए सेबी के द्वारा। आफ्टर 1995 दे हैव टू हैव सर्टेन साइज, देन ओनली उनकी लिस्टिंग हो सकती थी। तो आईपीओ जो पहले बहुत जूसी हुआ करते थे वो जूस अब उनमें रहा नहीं। आप अगर ऑब्जर्व करें एक भी कंपनी इसमें 2007 के बाद नहीं एग्जिस्ट करती। द लास्ट विच वी हैव गॉट एज अ विनर इज पेज इंडस्ट्रीज, मोस्ट ऑफ इट इवन 2000 के पूरे डेकेड में एक कंपनी आई है। टिपिकल चेक साइज $1 million से स्टार्ट होकर इट गोज टिल 250 करोड़। $1 million इज मोटा मोटा वही 8-10 करोड़ से शुरू होकर 250 करोड़ तक वीसी जाते हैं और प्राइवेट इक्विटी फंड 250 करोड़ प्लस जाते हैं, राइट? वहां से कॉन्सेप्ट कैचअप करने लगा। देन नाउ लेट्स टॉक अबाउट, यही अगर आपने एंजल इन्वेस्टमेंट 1 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट टू द फेमस कंपनीज जिसमें आपने आज की डेट में सारी कंपनीज के बारे में जिसके बारे में लिखा है यू वुड हैव हर्ड अबाउट दीज कंपनीज, उनमें 1 लाख रुपए लगाया होता तो आज इसकी वैल्यू क्या होती। इन फ्लिपकार्ट इट इज क्लोज टू 60 करोड़, ओनली 1 लाख रुपीज इन्वेस्टेड इज वर्थ 60 करोड़ इन फ्लिपकार्ट। इन स्विगी इट इज क्लोज टू आई थिंक 30 करोड़, ओयो 50 करोड़, मामा अर्थ कंपनी फ्रॉम चंडीगढ़ 15 करोड़, एंड इट इज ओनली 6 or 7 years बैक मामा अर्थ व्हेन दे स्टार्टेड देयर बिजनेस। अगेन मोस्ट ऑफ द बिजनेसेस यू वुड हैव हर्ड द नेम्स, भारत पे 12 करोड़, अगेन जस्ट अ 5 year जर्नी। द पावर ऑफ कंपाउंडेड द कंपाउंडिंग हैज गॉन। तो ऐसा नहीं है कि एंजल इन्वेस्टमेंट पहले एग्जिस्ट नहीं करती थी, बट वो पहले आईपीओ के फॉर्म में एग्जिस्ट करती थी जब कंपनी छोटी होती थी और कंपनी ग्रो कर रही होती थी। आज वो एंजल इन्वेस्टमेंट के कॉन्सेप्ट में आ गया, प्राइवेट मार्केट्स के कॉन्सेप्ट में आ गया। प्रॉब्लम अब यहां पर सबसे बड़ी क्या है कि लोगों के पास एक्सेस नहीं है प्राइवेट मार्केट्स का, लोगों को इजी एक्सेस नहीं है। आप नहीं तो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हो, इट्स अ वेरी ऑर्गेनाइज्ड मार्केट टुडे, वी हैव 4500 स्टॉक ब्रोकर्स, ज़ीरोधा इज वन ऑफ देम, 4500 स्टॉक ब्रोकर रजिस्टर्ड है इंडिया में और उनके पता नहीं कितने लाख फ्रेंचाइजीज हैं और ओवरऑल 3-3.5 करोड़ डीमैट अकाउंट्स हैं। आप आराम से स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, आप म्यूचुअल फंड के थ्रू आराम से इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट प्राइवेट मार्केट्स में एंजल इन्वेस्टमेंट करना हो तो कहां करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, अभी भी बहुत अनऑर्गेनाइज्ड है। वी आर स्टिल ऑन द टिप ऑफ द आइसबर्ग। आई मूव फॉरवर्ड, एनी क्वेश्चंस अप टिल सो फार गाइस? दीज आर द सिंपल फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट्स। अगेन आई take you guys quickly through these. I'll not spend much of the time on these terms. First is TAM, total addressable market. जब भी किसी कंपनी को देखना है हमें ये देखना है कि कंपनी का ओवरऑल जिस भी मार्केट में वो ऑपरेट कर रहे हैं उसका साइज क्या है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स फाउंडर विल पुट दैट आउट, अगर नहीं है तो आप पूछ सकते हैं। देन इज SAM एंड द फाइनल वन इज SOM. सर्विसेबल एड्रेसेबल मार्केट एंड सर्विसेबल ऑप्टेनेबल मार्केट। 5000 करोड़ की मार्केट है टोटल, जैसे कपड़ों की मार्केट अगर एक एग्जाम्पल लें, इट कुड बी की जी $50 billion की मार्केट है पर मेन क्लोथिंग उसमें से $5 billion की है और सॉम क्या होगा उसमें। इफ आई एम टारगेटिंग माई ऑडियंस इज बिटवीन लेट से बिटवीन 18 to 30 years, तो 5000 करोड़ में से 2000 करोड़ की मार्केट को हम ऑप्टेन कर सकते हैं। आई हैव गिवन अ सिंपल एग्जाम्पल। नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी CAC, कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट। किसी भी कंपनी के लिए कस्टमर को अक्वायर करने की क्या कॉस्ट है, LTV, व्हाट इज LTV, लाइफ टाइम वैल्यू क्या है। एक कस्टमर जब आता है वो कितना बिजनेस लेकर आएगा, जनरली ये रेशियोज 1:3 के बीच में डिफाइन की जाती है। देन इज MRR, ARR, मंथली रिकरिंग रेवेन्यू कितना है उसका, एनुअल रिकरिंग रेवेन्यू कितना है उसका, मतलब मोटा मोटा एनुअल रिकरिंग रेवेन्यू का मतलब क्या है कि सेल क्या है उसकी पूरे 12 महीने की,
और महीने के महीने कितना पैसा बना रहा है, और जो बना रहा है लेट्स से अगर कोई आदमी 10 लाख रुपए बना रहा है तो उसका बर्न क्या है, बर्न मतलब उसका खर्चा क्या है, व्हाट इज हिज एक्सपेंसेस, इफ इट इज मोर देन 10 लाख तो वो बर्न बोला जाएगा उसको, और इफ इट इफ द कंपनी इज नॉट बर्निंग मनी मींस दे आर प्रॉफिटेबल. द नेक्स्ट इज एवरेज ऑर्डर वैल्यू एओवी आरपो एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, एक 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 यूजर से आपका कितना रेवेन्यू आता है. नेक्स्ट इज डेली एक्टिव यूजर्स मंथली एक्टिव यूजर्स. टेक्नोलॉजी के बहुत सारे स्टार्टअप्स आते हैं, जनरली ये नंबर्स मैटर करते हैं कि आपकी ऐप कितने लोग खोल रहे हैं डेली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे या फोर्टनाइटली बेसिस पे. यूजर रिटेंशन क्या है आपका, कितने लोग आप लूज कर रहे हैं, क्योंकि कुछ ना कुछ चर्न भी होगा, चर्न मतलब कुछ ना कुछ लोग छोड़कर भी जाएंगे आपको. ओवरऑल बर्न रेट के बारे में हमने बात की, रन अवे आप कंपनी के पास कितने पैसे हैं कि उसका मतलब हाउ मच मनी आई हैव इन माय बैंक टू पे आउट माय सैलरीज और फिक्स्ड कॉस्ट फॉर नेक्स्ट फ्यू मंथ्स, ताकि पैसे खत्म ना हो, आराम से रन अवे मतलब चलती रहे गाड़ी. एंड इफ द कंपनी इज लूजिंग मनी ये इवेंचुअली कहीं ना कहीं जाकर खत्म हो रहा होगा, 6 महीने 12 महीने 18 महीने 24 महीने. कैश बर्न कितना है ये हो गया. And then this, I'll not go into details of what is CM level 1, level 2, ये भी again level 3, EBITDA positive, then PAT, मोटा मोटा कि gross margin कैसा है, gross margin के बाद net margins तक आते आते वो EBITDA बन जाता है, और EBITDA के बाद EBITDA is your net margin, उसके बाद कितना company के taxes लगे, या interest या depreciation add करके हम PAT निकाल लेते हैं. We'll move forward. Now I'll talk about this. This is again, guys, very मतलब this is the main slide of this master class. First is how much investment capital, मेरे को पैसे कितने डालने चाहिए. How much money should I put in? Let's say you have 100 rupees और वो पैसे डालने भी हैं तो कब डालने हैं? आज कितने डालूं? बाद में कितने डालूं? 3 महीने बाद कितने डालूं? 1 साल बाद कितने डालूं? और ये पैसे वापस कब आने शुरू होंगे? ताकि एक रोटेशन बन सके. तो दिस इज दैट फर्स्ट थिंग कि ओवरऑल व्हाट्स द मैजिक नंबर कि मेरे को कितने स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करना चाहिए, और ये क्या कि क्या पेस से मुझे इस एंजल इन्वेस्टमेंट्स को करना चाहिए, कितनी स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करना चाहिए साल में, हाउ मच इन्वेस्टमेंट्स शुड आई डू. सो विल स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन. सर गाइस ओवरऑल इट इज प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड. लेट्स से सो व्हाट वी हैव रियलाइज्ड विद द डेटा कि अगर कोई इफ अ पर्सन इज मेकिंग 5 इन्वेस्टमेंट्स एंजल इन्वेस्टमेंट्स इन एन ईयर तो ही विल एंड अप डूइंग 25 इन्वेस्टमेंट्स इन हिज पोर्टफोलियो. 5:5 का रूल है, 25 से ज्यादा की वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा, लोअर 15 तक जाएंगी, मैक्सिमम 25 तक जाएंगी. 25 कंपनीज तो ये जनरल रूल है. Now, if I, let's say today I have 1 crore or let's say I have 100 rupees to be invested, simple rule could be कि मैं 5-5 rupees के 20 coins बना देता हूं, and I start putting 5 rupee coin into each of it. अब वो 100 rupees 1 crore भी हो सकता है किसी के लिए, 5 crore भी हो सकता है, 10 crore भी हो सकता है, it could be even 25 lakh. उससे नीचे है, so you, then you should not even consider angel investing. It is not meant for you. 25 लाख से नीचे अगर आप करना चाहते हैं, दिस इज द रूल विच सेबी हैज ऑल्सो डिफाइंड. अगर 5 साल में आपके पास 25 लाख रुपए नहीं है इन्वेस्टमेंट करने के लिए तो देन यू शुड नॉट कंसीडर एंजल इन्वेस्टिंग. मैं 5 साल की बात करूंगा, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट 1 ईयर ऑल्सो. ये भी चीज अगेन समझने वाली है. 100 rupees अगर आपके पास 5 सालों में इन्वेस्ट करने के लिए है, मीन्स पर ईयर ओनली 20 rupees वी आर सेइंग, तो दो वो 20 रुपए आप 5 × 20 coins में बांट देंगे, और जो भी कंपनी समझ में आएगी, अब वो कैसे समझ में आएगी, we will talk about that, but every company you will put 5 rupees each. Most of it, यहीं पे प्रॉब्लम होती है कि हम एक कंपनी करते हैं, बहुत अच्छा रिटर्न आया, दूसरी कंपनी की बहुत अच्छा रिटर्न आया, then we go overboard. 5 की बजाय हमने 30-40 रुपए लगा दिए तीसरी कंपनी में, वो परफॉर्म नहीं की, ओवरऑल रिटर्न्स नेगेटिव हो गए. तो आपको एक डिसिप्लिन्ड अप्रोच रखनी बहुत जरूरी है. अगेन देयर इज अ साइंस गाइस ओवरऑल इसमें भी. अगर आप 20 इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, सो राइट नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट इन 5 इयर्स यू गाइस मेकिंग अ
पोर्टफोलियो विद 20 कंपनीज, अगर आप 20 कंपनीज करते हैं तो उसमें से प्रोबेबिलिटी कि आपको वन आउटलायर मिलेगा, आउटलायर का मतलब द कंपनी विच हैज गिवन यू मोर देन 10x, 20x, 30x, 50x और 100x रिटर्न. x मतलब 1,00,000 रुपए लगाया था, 100x मींस 1 करोड़. 1,00,000 एक करोड़ से ज्यादा का रिटर्न अगर कोई बनाकर देगी तो आपकी प्रोबेबिलिटी इज क्लोज टू 60%. 20 कंपनीज में आपकी प्रोबेबिलिटी 60% है कि यू विल गेट वन आउटलायर इन योर पोर्टफोलियो. इफ यू मेक इट टू 50 कंपनीज 20 की बजाय, नाउ इफ आई मेक इट टू 50 कंपनीज द चांसेस ऑफ गेटिंग दैट वन आउटलायर इंक्रीजेस फ्रॉम 60% टू क्लोज टू 95%. तो जो हमने शुरुआत में कॉन्सेप्ट बोला कि आपको बेयर मिनिमम 20 कंपनीज करनी है, तो आइडियल स्पॉट को क्या होना चाहिए टू गेट टू 50 कंपनीज. तो 5 रुपए की बजाय आई शुड स्टार्ट इन्वेस्टिंग 2 रुपीज. सही कह रहा हूं, मतलब मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात. अब ये 50 कंपनीज में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो फर्स्ट ईयर में आपको 10 कंपनीज पकड़नी पड़ेंगी, क्योंकि 5 साल के बाद इट इज कंसीडर्ड कि कंपनीज वापस से आकर आपको रोटेशन में पैसे वापस भी देना स्टार्ट कर देंगी. यू विल स्टार्ट टेकिंग आउट मनी ऑल्सो. पैसे लगाए थे 100%, 3 गुना हो गए, 5 गुना हो गए, 7 गुना हो गए, 10 गुना हो गए, वो भी पैसे वापस आने लगेंगे टू अगेन री इन्वेस्ट. द आइडियल साइकिल और द बेस्ट साइकिल वुड बी टू हैव 50 कंपनीज इन्वेस्टेड 2 रुपीज ईच इन दोज 50 कंपनीज ओवर 5 ईयर टेन्योर. So average per year would be 10 companies. अगर कोई आदमी कहते हैं मेरे पास पैसे हैं मैं ज्यादा और कर सकता हूं, द मोर द बेटर. 50 की बजाय अगर आप 100 पर जाते हो, 95 से आपका परसेंटेज 99 पे चला जाता है टू हैव एन आउटलायर इन योर पोर्टफोलियो. गाइस इफ यू गेट वन आउटलायर ऑल ऑफ योर इन्वेस्टमेंट, मतलब सारे रिटर्न्स आपके बन जाएंगे. आई विल गिव यू सम सिंपल एग्जांपल. 1,00,000 रुपए मैं मामाअर्थ की बात करता हूँ क्योंकि चंडीगढ़ में हूँ. 1,00,000 रुपए मैंने मामाअर्थ में लगाया हो, आज 15 करोड़ रुपीज है. सेम कॉन्सेप्ट पे चलते हैं. लेट से मैंने 10,00,000 रुपए लेट से मुझे 10,00,000 रुपीज लगाने थे और मैंने 10 कंपनीज में लगाए. आई इन्वेस्टेड 10,00,000 विच इज राइट नाउ वर्थ 15 करोड़, राइट. अगर 9 की 9 कंपनीज फेल भी हो गई, माई 9,00,000 गोज वेस्टेड ऑल्सो, तब भी 1,00,000 रुपए की आपकी प्रेजेंट वर्थ 15 करोड़ है. एनी डे इफ आई आस्क यू टुडे कि आप 10,00,000 रुपए लगाओ 6-7 साल में या 7 साल में, इफ यू गेट अ रिटर्न ऑफ 15 करोड़, विल यू वांट टू टेक दैट अप और नॉट? द ऑब्वियस आंसर इज यस. इतना सिग्निफिकेंट रिटर्न है, इसलिए आपको छोटे बेट्स लेने हैं, बहुत बड़े बेट्स नहीं लेने और उसको एवरेज आउट करना है. गाइस एनी क्वेश्चन ऑन दिस? Now I'll come to the last part. कि ये भी एक अगेन बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है कि जी मुझे डबल डाउन करना चाहिए क्या विनर्स पे. पहली बात, अच्छा दोनों चीजें हैं. एक कंपनी पैसा लूज कर रही है, इज आस्किंग कि भाई कंपनी खत्म हो जाएगी, पैसा डाल दो दोबारा, तो डालने चाहिए? आंसर इज नो. पर विनर्स पे भी आता है क्वेश्चन सेम. एक कंपनी थी 1,00,000 रुपए और लेट से एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन 10 करोड़ की वैल्यूएशन थी, अगला फंड रेज 40 करोड़ पे नेक्स्ट कर रहे हैं, तो शुड यू पुट मनी अगेन इनटू दैट कंपनी और शुड यू लिक्विडेट? ये बहुत अगेन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. वीसी पैसे डाल रहा है लेट से 40 करोड़ की वैल्यूएशन पे या 100 करोड़ की वैल्यूएशन पे वीसी आ रहा है, एक वेंचर कैपिटल फंड इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है, तब आपको एग्जिट करना चाहिए या आपको डबल डाउन कर देना चाहिए? एनी अदर गेसेस? मेन वही है कि लोग जब हम वो बात कर रहे थे ना शुरू में कि 100 रुपए आपको लगाने हैं, 5 साल में लगाने हैं, 10 कंपनीज में आपने 2-2 रुपए लगा दिए. अब वो 2 रुपए वाली कंपनी एक आगे आप 10 रुपए बनते दिख गए, विनर बन गई है, वीसी आ रहा है. अब वो 2 के 10 को मैं लिक्विडेट कर लूं
या फिर और पैसे डाल दूं, क्या करना चाहिए मुझे? लिक्विडेट एंड पुट इट इन अनदर बाय कैपिटल। एनीवन एल्स? डबल डाउन, सिक्योर योरसेल्फ फ्रॉम इंडिया। बिकॉज़ इट इज वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड वाइनर्स ऑनेस्टली। अगर मैं आपको कहूं कि आप अपने तुरके इक्के फेंक दो, यू शुड नेवर डू दैट एंड यू शुड ऑल्सो नेवर डबल डाउन योर बेट। अगर आप किसी को कैसीनो का शौक है, या वो एक गेम थी, आई डोंट रिमेम्बर द नेम, पर आप डबल भी नहीं करते हो, यू हैव टू जस्ट सिट डाउन एंड रिलैक्स। अगेन कई लोग ऐसा सोचते हैं कि यार ये जो 50 रुपए 100 रुपए लगाने थे, जो 2 रुपए मैंने शुरू में लगाए हैं, चलो 2 रुपए इस कंपनी में ही आगे लगाने के लिए रख लेता हूं। ये भी एक फिलॉसफी है, ये भी एक थीसिस है कि ये 2 रुपए जो अगला राउंड होगा उसमें फिर डाल दूंगा। तो अगेन रिटर्न्स जब हमने कंप्यूट किए हैं इसमें, तो व्हाट वी हैव रियलाइज्ड कि आप जितना अर्ली जाओगे कंपनी में उतने ज्यादा पैसे बनाओगे। ये नहीं है कि आपको डबल डाउन करना है अपने विनर को। और व्हेन अ वीसी कम्स इन, ऑनेस्टली वीसी कम्स विद दैट अप्रोच जो मैं अभी बात कर रहा हूं, वीसी विल ऑलवेज कम विद एन अप्रोच जहां पर दे विल डिवाइड। अगर उनको $5 million लगाने हैं तो दे विल डिवाइड टू 1.5 1.5। पहले $2 million दिए, 15 करोड़ दिए, 16 करोड़ दिए, और फिर बोलेंगे 12 करोड़ 12 करोड़ ऑन अचीविंग दीज माइलस्टोन्स। अगर आप इतने माइलस्टोन अचीव करोगे, 16 करोड़ के बाद 12 करोड़ दोबारा इन्वेस्ट कर देंगे, तीसरा माइलस्टोन अचीव करोगे 12 करोड़ फिर इन्वेस्ट कर देंगे। एंड व्हाट वी आर सेइंग कि जब वीसी पहला फंड कर रहा है, आपको अपने फाउंडर के साथ तब बात करनी चाहिए, पूछना चाहिए कि आपकी टर्म शीट उनके साथ क्या सेटल हुई है। Have they given you milestone based funding? बहुत सारे VCs, बहुत सारे क्या 95% of the VCs do milestone based funding। एक ही शॉट में पैसा नहीं डालते, वो भी सेकेंड राउंड तभी करेंगे उस कंपनी में जब उन्होंने कुछ अचीव करके दिखाया हो। थर्ड राउंड थर्ड उसी में ही कंपनी में दोबारा तभी डालेंगे जब उन्होंने कुछ और अचीव करके दिखाया हो। जब आपको और वो अचीव करके दिखाया हो, लेट्स से मेरी आज कंपनी की 50 लाख की सेल थी, तो वीसी मेरे लिए एक रखेगा कि यार नेक्स्ट माइलस्टोन तुम्हारा 75 लाख है, नेक्स्ट माइलस्टोन तुम्हारा 1 करोड़ है महीने का। फॉर एन एग्जांपल ले रहा हूं, अगर 1 करोड़ की मेरी सेल होगी तो 50 लाख की सेल से तो मेरी वैल्यूएशन आएगी आएगी ना आगे। तो यू शुड नॉट, नाइदर यू शुड लिक्विडेट नॉर यू शुड डबल डाउन योर इन्वेस्टमेंट। यू शुड जस्ट सिट डाउन एंड टॉक टू योर फाउंडर एंड अंडरस्टैंड कि क्या टर्म शीट उसको मिली है साइन करने के लिए, किस वैल्यूएशंस पे और किस तरह की फंडिंग मिलने वाली है। इफ इट इज अ माइलस्टोन बेस्ड फंडिंग, मोस्ट ऑफ यू गाइस विल, मतलब अगर 10 गुना तब तक हो चुका है पैसा, तो वीसी के आने के बाद वो 30 times 50 times 90 times अगले 2 साल 3 साल में बड़े आराम से हो जाएगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना। यहां तक मैं समझा पाया? Am I clear? हाँ, any questions? So I have a question. So let us say I have 100 rupees in total as investable surplus. So how much amount of money should I be keeping for angel investment? Now this is a very good question. ये asset allocation की slide है जिसके बारे में अब मैं next बात करने वाला हूँ। कि total मेरे पास 100 रुपए हैं। मैं पहले बात कर रहा था total मेरे पास 100 रुपए startup investment में हैं। पर मेरे पास भाई total 100 रुपए हैं। Asset allocation बोलते हैं इसे। What should I do? Startup पे कितने डालूं? Guys, 5%? Depending upon your risk. Okay, good. Any other answers? Number of years tenure consider karna chahiye. Anyone else? So guys, again the ideal answer to this is nothing to, because it is also age dependent. It also comes down to the risk which a person will be able to take it up. 20 साल की एज पे कर रहा है, वो 25 साल की एज पे कर रहा है, वो 50 साल की एज पे कर रहा है, या वो 80 साल की एज पे कर रहा है। इट ऑल्सो कम्स डाउन टू दैट, क्योंकि आपकी इन्वेस्टमेंट का रिटर्न आपको 5 से 10 साल में मिलना शुरू होना है। बट अ जनरल थंब ऑफ रूल इज मैक्सिमम, इवन फॉर अ वेरी अग्रेसिव इन्वेस्टर, दे शुड नॉट पुट देन मोर देन 25% ऑफ द मनी। 100 रुपए हैं, 25 रुपए से ज्यादा मुझे एंजल इन्वेस्टमेंट में, स्टार्टअप्स में, प्री आईपीओ में, यूनिकॉर्न्स में, इससे ज्यादा, मतलब अनलिस्टेड में 25 रुपए से ज्यादा नहीं डालने चाहिए। बाकी के 75 रुपए मैं मानकर चल रहा हूं
आदमी की जो भी फाइनेंशियल प्लानिंग के हिसाब से उसकी जरूरतें होंगी, 2 साल 3 साल 5 साल 7 साल उसके हिसाब से प्लान होना चाहिए. इट कुड बी इन लिस्टेड, इट कुड बी इन म्यूचुअल फंड्स, थ्रू म्यूचुअल फंड्स, इट कुड बी इवन इन डेट. बट जनरल थंब रूल अगेन गोल्ड भी होना चाहिए. 5% हम एज ही मेंशनड 5% जनरली हम गोल्ड के लिए बोलते हैं कि 5% गोल्ड एंड रियल एस्टेट आपके पोर्टफोलियो का होना जरूरी है. बट 25% का मैक्सिमम है. सो इट कैन रेंज बिटवीन एनीवेयर बिटवीन 10 to 25% एंड मूव अहेड. सो गाइस प्रोसेस क्या होती है एंजल इन्वेस्टिंग की? जनरली नाउ आफ्टर आई क्लोज इन देयर विल बी अ पिच सेशन. अ लॉट ऑफ फाउंडर्स आर गोइंग टू कम इन एंड दे विल टॉक अबाउट देयर कंपनी. आई विल नॉट अगेन टेक अ लॉट ऑफ टाइम ऑन दिस. जब एक कंपनी सिलेक्ट करता है, करते हैं हम लोग, देन वी डू अ लॉट ऑफ ड्यू डिलीजेंस. ड्यू डिलीजेंस का मतलब क्या है? फाउंडर ने कुछ भी स्लाइड्स में डाल दिया डेटा, कौन वेरीफाई कर रहा है? एक होता है फाइनेंशियल नंबर्स को वेरीफाई करना, एक होती है उसकी क्रेडिबिलिटी को वेरीफाई करना. उसके क्रेडिटर्स, उसके बायर्स, उसके सेलर्स, उनके बारे में क्या फीडबैक रखते हैं, उनके एम्प्लॉइज क्या फीडबैक रखते हैं, कंपनी के एम्प्लॉइज का क्या चर्न रेट है, एम्प्लॉइज कितनी जल्दी छोड़ते हैं, अपार्ट फ्रॉम द अदर फाइनेंशियल टर्मिनोलॉजीज. ये सारा पार्ट बनता है ड्यू डिलीजेंस का. इट्स अ वेरी लॉन्ग चैप्टर, अपने आप में पूरा मॉड्यूल है ड्यू डिलीजेंस. तो वैल्यूएशन करते हो और फाइनली यू गेट अ टर्म शीट, और उस टर्म शीट के हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट करते हो उस कंपनी के बीच में. डूइंग अ लॉट ऑफ एनालिसिस ऑल्सो यू विल कंपेयर, जिसमें हम सारी चीज की बात करते हैं कि आपको कंपनी के में क्या क्या देखना चाहिए. द थिंग्स विच आई टॉक्ड अबाउट इवन व्हाइल आई वाज देयर इन द सेशन, कि 4-5 things. पेट रूल, पहला फाउंडर और टीम, सेकेंड उस कंपनी का मार्केट साइज, थर्ड प्रोडक्ट, प्रोडक्ट कैसा है उस कंपनी का, फोर्थ कंपनी का डिमांड सप्लाई का गैप कैसा है. क्योंकि डिमांड सप्लाई का गैप होगा तो मार्जिन्स रहेंगे, डिमांड सप्लाई का गैप नहीं है मार्जिन्स उड़ जाएंगे. और फिफ्थ, एंट्री बैरियर कैसा है उस बिजनेस के लिए. बिजनेस में कोई एंट्री बैरियर नहीं है, ऐप बनाया है दूसरे दिन कोई और बना लेगा. इंडिया में तो हर बिजनेस के लिए 10-10 replica बनते आते हैं. कितना इजी है एंट्री बैरियर, ये भी बहुत चीज. अगेन दिस कम्स अंडर क्वार्टर एनालिसिस, आप उसके बारे में पढ़ भी सकते हैं अलग से. सो विल गो क्विकली ओवर दिस. दीज आर द इन्वेस्टर राइट्स. अगेन दिस इज अ कंप्लीट मॉड्यूल. सो देयर आर डिफरेंट थिंग्स व्हिच इज रिटन इन अ टर्म शीट, और आपको ये पता होनी चाहिए चीजें कि कंपनी की लिक्विडेशन अगर होती है तो व्हाट इज ड्रैग अलोंग राइट्स. कंपनी अगर खुद, अगर फाउंडर कल को एग्जिट करता है तो क्या वो आपको एग्जिट करवाएगा या नहीं करवाएगा. दिस इज रिटन इन योर टर्म शीट. आपके वोटिंग राइट्स लिखे जाते हैं, आपके ओवरऑल कितनी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाएगी. जनरली गुड पीपल, गुड फाउंडर्स शेयर देयर मंथली नंबर्स. महीने में एटलीस्ट एक बार वो अपनी सेल्स के नंबर, जीएसटी की फाइलिंग, टीडीएस की फाइलिंग, ये अगेन ऐसे नंबर्स हैं जो उनको गवर्नमेंट को सबमिट करने होते हैं हर 7 तारीख को. जीएसटी की फाइलिंग, टीडीएस की फाइलिंग, और हर क्वार्टर में अगर प्रॉफिटेबल है तो एडवांस टैक्स. एडवांस टैक्स के तो बारे में स्टार्टअप्स के बारे में कोई बात ही नहीं करता. बट दीज 4-5 figures यू शुड आस्क देम कि वो आपके साथ एक महीने बाय मंथ ऑन मंथ दे शुड बी एबल टू शेयर दैट. एंड इफ देयर आर एनी थिंग्स व्हिच हैव बीन डिस्कस्ड इन द बोर्ड मीटिंग्स दे शुड बी एबल टू शेयर दैट. इफ द कंपनी इज चेंजिंग डायरेक्शन, इवन इफ दे आर पिवटिंग ऑन देयर बिजनेस मॉडल्स, यू शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट. आपके लॉक इन के राइट्स क्या हैं, आपका लॉक इन का पीरियड कितना है, आप एग्जिट कब कर पाएंगे. अगेन एंड द एंटी डिल्यूशन की, आप अगर कंपनी में वो पैसा और रेज करता है तो नीचे की वैल्यूएशन पे अगर रेज होगा तो क्या आपको भी, लाइक ऑन शार्क टैंक वी हैव सीन ना, शार्क टैंक्स में आपने देखा ना बहुत बार होता है 50 crore पे जी मेरे तो इन्वेस्टर बैठा है, एंड देयर देन द शार्क पर्सन विल से कि जी मैं तो 30 crore पर आऊंगा. तो आपको एंटी डिल्यूशन लॉ अगर लगा होगा तो आपको बाद में कंपनी को भी शेयर इश्यू कर देने पड़ेंगे एडिशनल. तो आप ऑल्दो इन्वेस्टेड 50 crore पर थे, बट नाउ यू आर इन्वेस्टेड इन दैट सेम बिजनेस ऑन 30 crore वैल्यूएशन. सो अगेन मूव फॉरवर्ड बिट क्विकली. अगेन ये भी एक अनदर मॉड्यूल है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कि अगर मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं तो टाइप ऑफ शेयर ही नहीं लोगों को पता कि यार शेयर्स कौन कौन से तरह के होते हैं. तो देर आर 3 types of share. फर्स्ट इज इक्विटी,
normal equity shares, then CCPS, compulsory convertible preferential shares, then partially paid up shares, then CCDs, debentures, compulsory convertible debentures, then debt का तो simple ही हो गया कि अगर आपने loan ले रखा है, but अगर hybrid है तो convertible notes और safe notes, safe notes are getting very popular in US, and then there are OCDs. Again OCD ये वो else. I know why people are laughing, but ये OCDs are again कि आपने एक कंपनी को पैसे दिए, they are giving you, मतलब they are giving you interest, and जब उनका next round raise होगा तो कुछ part वो convert कर देते हैं. ये CAT 2 category के funds में काफी popular है. We'll again move forward quickly. Again I'll not take the time on this, how to source deals. Guys, जैसे आप लोग आज event पे आए हो, this is one of the best way to source deal. Another would be to join platforms. Platform like Planify, platform like Let's Venture. I'm talking about Indian platforms. Let's Venture एक platform है, जहाँ पर आपको companies मिलेंगी ऐसे. Then there are lot of angel networks, like Punjab Angel Network is there. Gurgaon में IPV है. Then you have in Surat V Founder Circle. I'm talking about the famous ones. Mumbai Angel Network है. बहुत सारे angel networks हैं. Indian Angel Network है. These networks से आपको deals मिलती हैं. यहाँ से आप source कर सकते हैं कि कहाँ से आपको startups मिलेंगे. Then obviously you can go to even a VC. अगर आप VC के if you do not have time, guys, आज की डेट में अभी मार्केट में क्या चल रहा है, if you have time, so there are professional investors like Anupam Mittal, है ना? उसका काम और कुछ भी नहीं है, मतलब they go and sit with the founders all day long. कि भाई अगर आपके पास वैसी bandwidth है, जैसे professional cricketers हैं, आज professional investors भी हैं मार्केट में exist करते, तो अगर professional investment की तरह आपके पास time है जाकर कंपनीज को सर्च आउट करने का, इनक्यूबेटर्स और एक्सेलरेटर्स हैं IIT दिल्ली से लेके दुनिया जान के कॉलेजेस के, वहां से आप कंपनी सोर्स कर सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं. बट देन इफ यू डू नॉट हैव दैट काइंड ऑफ अ बैंडविड्थ, द वन वे इज टू कम टू अस एट Planify. वी डू द ऑल द ड्यू डिलीजेंस. तो हम बाकी नेटवर्क्स में, दिस इज हाउ वी आर डिफरेंट, दैट वी डू द ड्यू डिलीजेंस ऑन द बिहाफ ऑफ आवर इन्वेस्टर्स. इन्वेस्टर्स के पास जनरली उतना टाइम नहीं होता कि हर कंपनी को समझें, उनके साथ घंटों लगाएं, एंड देन दे डू देयर इन्वेस्टमेंट. वी टेक दैट प्लंज. और यू कैन इवन गो टू अ वीसी. वीसी भी अगर आप कैट वन, कैट टू, कैट थ्री में जाते हैं, देयर यू ऑल्सो दे विल डू देयर ड्यू डिलीजेंसेस एंड दे विल गेट यू इन्वेस्टेड. सो दीज आर फ्यू ऑप्शन हाउ टू सोर्स डील्स. देन मॉड्यूल 8 says about how to evaluate deals. Again, this is a long chapter. The company, again, the things which we talked about, five things which I talked about, usi ki hi detailed yahan par presentation mein humne data dala hai. Unique selling proposition se leke founder, team, all of those pointer, business model, company ka kya demand supply ka gap hai, and what is they are having so demand supply gap, and the last one is ki what is the how much business ki kitna easy hai replicate karna unka business. Theek hai, I'll quickly again move forward on module 9. It is again due diligence karni kaise hai, legal diligence. So we will, can we do it virtually, like can we continue? We can do that. So guys, I'll take couple of minutes to wrap this up. I'll not take much time on due diligence kaise karni hai, will not go into details. At least I'll quickly run you through the names, hote kya kya chapters hain wo pata hu, at least dimag mein khanak jayega. How to manage deals, liquidate kab karna hai, ye sab cheezon ke bare mein aapko janna zaruri hai. Again, portfolio management, assessing returns, also assessing risk, वो बहुत important है कि you need to assess your risk. Taxation part, angel investment के लिए what is which is the best country for angel investment? Any other answers? US. US? Okay. Any other answers? England. England.
It is the right answer. So UK has got the best, at least jitni maine abhi tak understanding li hai, UK has got the best rules for investing, for doing angel investment. मतलब हमारी गवर्नमेंट अभी उसके आस पास भी नहीं आई है. लाइक वी हैव ATC हेयर इन इंडिया, आप 1.5 लाख रुपए की सेविंग कर सकते हो, टैक्स सेविंग कर सकते हो. वहां पर आप ATC की तरह आप अगर एंजल इन्वेस्टमेंट करते हो तो यू कैन सेव ऑन टैक्स एंड व्हाइल यू मेक रिटर्न्स दैट इज अगेन टैक्स फ्री. उसमें भी दो ब्रैकेट्स हैं, इफ यू आर इन्वेस्टिंग अर्ली, अर्ली वालों में 100% है, और अगर थोड़ा सा मैच्योर कंपनीज में जाते हो, यूनिकॉर्न्स वाली कंपनीज या सुनिकॉर्न्स वाली कंपनी में, वहां थोड़ा कम टैक्स रिबेट मिलता है, लाइक 50%. बट दैट्स द बेस्ट पार्ट. इंडिया में कितना है? There are no rebates and this is very hefty. If we have to actually grow the startup ecosystem, this has to come down. Less than 2 years, it is 30%. So, 2 saal se niche ki paise bhi investment nahi hai. Teesra hissa, matlab 33 will be like 1/3 completely. But teesra hissa mota mota 30% ka matlab kya hai? Teesra hissa government le jayegi, jo profit banaoge. More than 2 years, 20% with indexation. Main indexation ko detail mein nahi bataunga abhi. बट आप मान लीजिए उसको जब वो एवरेज आउट करते हैं हम तो 5-6% बनता है. तो इट इज नॉमिनल, 5-6% इज फाइन. 5% तो ठीक है, 5-6% अगर लॉन्ग रन में कर रहे हो तो सही है. और अगर ये शेयर जाकर लिस्ट हो गया तो हमेशा 10%, चाहे वो 2 साल के अंदर हुआ है चाहे 2 साल के बाद हुआ है, कोई फर्क नहीं है. देन ऑलवेज इट इज 10%. अगेन 10% इज डूएबल, बट लेस देन 2 ईयर्स वाला जो रूल है वो शायद चेंज करना चाहिए. 13th मॉड्यूल, the last one again, the things which we talked about in the early part, fear of missing out. Haan ji. Is there any provision to offset the losses also? Yes, there is a provision. You can offset the complete losses. Uske liye founder se hum baat karte hain ki aap chahe 1 rupaye pe chahe 50 paise pe share wapas khareed lo. Aap apne family ke ilawa kisi friend ko bhi dekar wo 1 rupaye ka loss book kar sakte ho. Let's say you invested in that company, finally aapne 2 lakh rupaye lagaye the aur per share price let's assume 1000 rupees thi. तो उसको ऑफसेट करने के लिए आपको लॉस बुक में दिखाना पड़ेगा, और लॉस तो दिखाओगे कैसे, आईपीओ तो हुआ नहीं तो प्राइस तो आ नहीं रहा. तो प्राइस दिखाने के लिए आइदर यू डू इट विद योर फ्रेंड्स और यू आस्क द फाउंडर कि यार कंपनी से कंपनी आप बंद कर रहे हो कोई बात नहीं, बट ये शेयर वापस खरीद लो, 50 पैसे में खरीद लो, 1 रुपए में खरीद लो. कितने तो शेयर होंगे 10-20 रुपए से, तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता किसी को. तो देयर दीज आर द रिस्क विच वी हैव, फियर ऑफ मिसिंग आउट, बिजनेस गोइंग बर्स्ट. All of these needs to be taken care of in our risk. So this is the last slide which I have about us. So we have got guys 10,000 plus angels. We're the biggest angel network, I can easily say. As a platform, we are the biggest. We have done 100 crore plus funding in 6 of startups last year. And we have done 150 crore worth of investment in pre-IPOs and unicorns. So hum startup ecosystem ke pure market ko, स्टार्टिंग फ्रॉम अर्ली स्टेज जहां प्री सीड, सीड, प्री सीरीज ए, सीरीज ए, और उसके बाद फिर कंपनीज जनरली लाइनअप करने लग जाती हैं, सुनिकॉर्न या यूनिकॉर्न बनती हैं, एंड फाइनली दे गो आउट फॉर अ लिस्टिंग. आईपीओ से पहले प्री आईपीओ बोल देते हैं. तो ये पूरे फेज को कवर करते हैं. वी हैव 250 प्लस एक्सक्लूसिव अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल विद अस ऑन आर प्लेटफॉर्म. ओवरऑल आर विजन इज कि इन्वेस्टर्स शुड हैव द इजी एक्सेस टू स्टार्टअप ecosystem, be it startups, pre-IPO, unicorns, and entrepreneur should have easy access to capital on equity fundraising. Overall, these are the types of returns which we have generated. Our returns are more than 50% per year. I know these numbers look very fancy, but these are the kind of returns which we have generated. Overall, when people invest through us, we get them on their cap table. This is another good part with us. We do not charge any commissions, we do not charge any fees. This is how we are very different from all other angel networks present in India. Sabhi aapse 2%, 5%, 10% fees mangenge. Network ko join karne ki bhi fees mangenge. 10,000, 20,000, 30,000. Aisa kuch nahi karte hum. And we deal in the dematerialized format of shares so that aapko shares aapke demat mein transfer ho jate hain. And this is how you can reach out to us. Any questions? Any last questions? Haan ji. Competition. Any competition which we have? No, not right now. Matlab, there are people like there are platforms, but कोई भी पूरा नहीं कर रहा है. जैसे Let's Venture सिर्फ startups में हैं, वो pre-IPO unicorns में नहीं हैं, वो fees बहुत hefty लेते हैं.
और जो बाकी नेटवर्क्स हैं वो ऑर्गेनाइज नहीं है, अगेन प्री आईपी यूनिकॉर्न्स में नहीं है. इंडिया में ये चीज हम कर रहे हैं. यूएस में देर आर कपल ऑफ पीपल, पीटर थील बैक्ड कंपनी है एक जो सेम चीज कर रही है. यूके में भी एक कंपनी है, जापान में भी एक कंपनी है, इंडिया में हम ही हैं जो इतना, जहां तक हम पहुंचे यहां तक अभी तक हम ही पहुंचे हैं.